इसकी जड़ बहुत बढ़िया काम करती है खांसी में। जो खांसी से पीड़ित हैं, बहुत पुरानी खांसी है, बहुत लगातार खांसी उठ रही है, बेचैनी है, तो उसकी थोड़ी सी जड़ को लेकर के लगभग 4-5 काली मिर्च, 2-3 पत्ती तुलसी, उसको कूट करके 1 गिलास पानी में उबालिए, आधा गिलास से भी कम बचे, छान करके आप पिएं। आप देखेंगे बहुत ये दिव्य और चमत्कारिक प्रयोग है।